हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय हेल्थ केयर चैनल। दोस्तों, सर्दी जुकाम ऐसे रोग हैं जिनसे व्यक्ति मात्र सर्दी में नहीं, गर्मी और वर्षा में भी ग्रस्त हो जाता है। ये रोग मौसम परिवर्तन होने, ठंडी के बाद गर्म पदार्थों का सेवन करने से तथा मौसम के अनुकूल वस्त्र आदि ना पहनने के कारण भी हो जाता है। आइए आज आपको बताते हैं सर्दी जुकाम से कैसे बचा जाए। और अगर अभी तक आपने माय हेल्थ केयर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। सर्दियों में ग्रीन टी का प्रयोग करने से सर्दी नहीं लगेगी और आप जुकाम से भी बचे रहेंगे। नाक को साफ करने के लिए जोर मत लगाइए और ना ही बलगम को अंदर खींचिए। नाक के एक छिद्र से सांस लेकर दूसरे छिद्र से निकालिए। गुनगुने पानी में नींबू का रस और शहद मिलाकर पीने से सर्दी जुकाम में लाभ होता है। तुलसी की 1-2 पत्तियों की चाय बनाकर सर्दी में पीने से सर्दी जुकाम दूर रहता है। नारियल का तेल माथे तथा नाक के बीच जरा सा लगा ले, सर्दी जुकाम से छुटकारा मिल जाएगा। गुनगुने पानी में नमक डालकर गरारे करने तथा थोड़ा सा पानी पीने से सर्दी जुकाम में काफी लाभ होता है। 1 गिलास पानी को उबालकर ठंडा करें, फिर उसमें 1/4 चम्मच नमक डालकर घोलें। अब इस पानी को ड्रॉपर की सहायता से नाक में 1-2 बूंद डालने से नाक खुल जाती है। प्रतिदिन अदरक वाली चाय बनाकर पीने से सर्दी जुकाम की समस्या दूर होती है। सर्दी में गर्मा गर्म 1 कप कॉफी पीने से भी सर्दी जुकाम में काफी लाभ होता है। ऊंचा तकिया लगाकर सोने से नाक कभी बंद नहीं होगी। करवट लेकर सोने से एक नाक हमेशा खुली रहती है। सर्दी के दिनों में 2 चुटकी सोंठ की चाय बनाकर पिए, सर्दी जुकाम से मुक्ति मिल जाएगी। सर्दियों में बंद नाक खोलने के लिए बफारा भी लिया जा सकता है। तो दोस्तों, इन आजमाए हुए उपायों द्वारा आप भी सर्दी जुकाम से बचे रह सकते हैं। और अगर अभी तक आपने माय हेल्थ केयर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियो अब तक आते रहेंगे। धन्यवाद।